को लेके आई साथ में। सास बन जाती हैं तब भी आप यही कहती मेरा बेटा मेरी सुने। नहीं, मेरा पति मेरा सुनता ही नहीं था। हमारा वो जमाना ही नहीं था, वो अपनी मम्मी की ही सुनता था। बहुरानी आपसे हम बात करना चाहेंगे, आपकी सास तो इतनी प्यारी बातें करती है, ये क्या आप खाली उसको इतना बताओ कि मैंने लड़की को क्या खिलाया उसने। बहुरानी क्या किया आपने लड़की का? कुछ नहीं, प्रेम करती थी सारी। माँ भी तो प्रेम करती है ना, कितना प्रेम करती बच्चों से। मैं भी तो बहुत करती हूँ। माँ बच्चों से तो प्रेम करती, पहले माँ ने बाप के साथ प्रेम किया, बच्चे हुए। पर अभी तो आगे करना चाहिए ना। जी जी। रश्मि जी आप बड़ी प्यारी बातें करती हैं, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, थैंक यू। अच्छा तो थैंक यू। शुक्रिया शुक्रिया। अरे ये तो चूड़ा पहन के बैठ रही है, नई शादी है हमारी तो, या फिर ये शादी का होगा चूड़ा पहन के। हेलो, मेरा नाम प्रदीप भारद्वाज, मैं दिल्ली से आया हूँ। बहुत बहुत स्वागत है आपका। नई शादी है आपकी? जी सर, 15 साल से ऊपर है। तो तब से चूड़ा तो वो पहना हुआ है, वो वैसे ही पहना है। क्या कहेंगे आप इस बड़ी बड़ी देश के बारे में? दिल्ली में 24-22 रोड से 24-22 रोड से देखो ये बता दे माइंड को कितनी केयर करना है। बेटा आज तक मैंने एक घूंट भी दारू नहीं पी है। क्या? अच्छा हाँ, लेकिन फिर भी मेरी वाइफ शक करती है मेरे ऊपर। शक किस बात का करते हैं? आप कितने हो या इस तरीके से? एक सर हमारी लड़ाई थोड़ी अलग ही साहब, ये दिल्ली पुलिस में है। अच्छा दिल्ली पुलिस, आपको तो भगवान बचाए भाई साहब। एक तो पत्नी ऊपर से पुलिस में निकालो मैडम जी। मैं दारू नहीं पीता, इसको इस बात की खुशी नहीं है, पर मैं पकड़ा नहीं जा रहा, इस बात का दुख है। क्या बताया?